So namaste to everybody and a very warm welcome to this session, which is on the role of art and culture, and the role of art and culture especially in the context of NEP, that gives a lot of importance to how we need to integrate much more art components and culture components. And in the previous session itself, we learned of the fact that education is not just about the academic stuff that we are exposed to. Education is also about trying to promote an integral development of the individual. And it's in this context that we have with us Kumar from CCRT. He's the deputy director of, he's heading the scholarship and fellowship schemes that are being implemented for the age group of 10 to 14 years of age, and of the age group of 40 years and above as well, encompassing all categories of scholars, artists, to the research scholars working in the field of Indian art and culture. There are many things to be told about him, but he has his basic educational degree, a BSc in honors in anthropology from the Hansraj College, University of Delhi, and he won the university medal for securing the highest marks in post-graduation there. He was later awarded the ICSSR doctoral fellowship and then enrolled for his PhD in anthropology itself, where he was awarded afterwards the university teaching assistantship in the Department of Anthropology. He is known for organizing several very successful seminars, conferences, field work, and I've known him for a few days. It's not been a very long association, but what has struck me is his passion for the work that he's doing. And I think it is this passion of his that makes his interaction with the teachers and the training programs very successful, because he's able to communicate that to all people. And there's a long list of many achievements that he has, but apart from this, he has worked as an academic faculty in IGNCA, the premier research organization in the field of art and culture, and working under the Ministry of Culture. And while working at Janpad Sampada division of the IGNCA, whose main aim was to study the folklore and lifestyle of community, their rich cultural heritage and wisdom traditions, he's had tremendous experience of working on the ICH project of UNESCO. So I will stop here, because you can also read up much more about him, and I'm sure after listening to him, you will also go and try to find out about the fantastic work he's doing. So here we are basically to talk about what can we do to promote art and culture. And since the CCRT is involved in training a lot of teachers, I'd like to request him to share with us a little bit initially about the work of CCRT itself. Hello. Thank you, Anuradha ji. And I'm really privileged that we have been doing something with the AICTE. And I'm thankful to Professor Murthy also. He has invited me to share my views on the national education policy, especially about role of art and culture and languages, which is being included in national education policy. Basically, what is important here and why CCRT is important, just because CCRT is an institution which was established with the similar objective of linking education with culture way back in 1979. And CCRT has been doing this work at the grassroots level since 1979 by organizing various training programs, thematic workshops, which we have been discussing in national education policy. CCRT mein jaisa main bhi sun raha tha bhartiya gyan parampara ke bare mein jo bhi govind ji bata rahe the, to wo sari cheeze hum log अलग अलग स्कीम्स के माध्यम से वी आर ट्राइंग टू इम्प्लीमेंट एंड आवर रिसोर्स बेस आवर पॉइंट ऑफ डिपार्चर इज दैट वी वर्क ऑन द फिलॉसफी ऑफ कैचिंग देम यंग. हम लोग मतलब बच्चों के साथ काम करते हैं, और सीसीआरटी ही केवल एक ऐसी संस्था है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की, एक ऐसी स्वायत्त संस्था है, ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है, विच इज वर्किंग विद द चिल्ड्रन who are learning any art form right from the age group of 10 to 14 years, whether it is performing art, visual art, literary art. Usme hum bachchon ko scholarship dete hain, and that scholarship goes up to the age of 20 years or completion of graduation degree, whichever is earlier. So
तो आप ये सोचिए कि भारत सरकार के द्वारा एक ऐसी स्कीम है जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंतर्गत सीसीईआरटी के द्वारा दी जाती है, और उसमें वी आर गिविंग स्कॉलरशिप इन मोर देन 300 आर्ट फॉर्म्स। अब भारतीय ज्ञान परंपरा की बात करते हैं, आर्ट फॉर्म्स बेसिकली व्हेन वी टॉक अबाउट परफॉर्मिंग आर्ट, विजुअल आर्ट, लिटरेरी आर्ट, दे आर द ट्रू मैनिफेस्टेशन ऑफ इंडियन आर्ट एंड कल्चर, जिनको आप देख सकते हैं, परसीव कर सकते हैं, एंड दैट आर्ट फॉर्म्स आर नॉट यू नो रिस्ट्रिक्टेड टू अ पर्टिकुलर एरिया या कहीं ये कम्युनिटी प्रैक्टिस कर रही है, वी आर टॉकिंग अबाउट द पैन इंडिया बेसिस। देर इज अ लॉट ऑफ यू नो मल्टीपल एथनिक बैकग्राउंड, लॉट ऑफ इंडिजिनिटी इज इन्वॉल्व। जब हम बात करते हैं, जब मैं मिला था अभी इनसे, अनुराधा जी से, तो फर्स्ट टाइम मुझे सुनने को मिला कि देर इज अ डिविजन IKS। सो आई वॉज सरप्राइज दैट वाई वी आर कीपिंग IKS इज अ सेपरेट डिविजन, होल एजुकेशन सिस्टम शुड बी इंडियन नॉलेज सिस्टम। हमारी पूरी भारतीय जो शिक्षण प्रणाली है वो उसमें भारतीयता के ही गुण होने चाहिए, उसका एक सेपरेट डिपार्टमेंट नहीं, होल एजुकेशन सिस्टम शुड बी लाइक IKS। और हमें ऐसा लगा कि हम अलग अलग मिनिस्ट्री में काम कर रहे हैं। CCRT इनिशियली इट वॉज अंडर मिनिस्ट्री ऑफ HRD व्हेन इट वॉज एस्टैब्लिश इन 1979। ये एक दिल्ली यूनिवर्सिटी का प्रोजेक्ट था और वहाँ पे एक प्रोफेसर सुमति मुटाटकर जी थी जिन्होंने वो प्रोजेक्ट उनको मिला था मिनिस्ट्री ऑफ HRD के द्वारा, और उसका मेन जो ऑब्जेक्टिव था वो यही था, प्रोपोगेशन ऑफ कल्चर अमंग स्टूडेंट एंड कॉलेज बॉयज एंड गर्ल्स, मतलब कॉलेज गोइंग जो है, स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हैं, उनके अंदर जो है प्रोपोगेशन ऑफ कल्चर कैसे किया जाए, क्या हमारी एक प्रणाली होनी चाहिए, क्या अप्रोचेज होने चाहिए। तो उस एम को लेकर CCRT की शुरुआत हुई और कई लोग इससे जुड़े, देर आर वेरी एमिनेंट पीपल जिनके मार्गदर्शन में CCRT आज इस स्तर तक पहुंचा, जिसमें सुमति मुटाटकर जी थी, कपिला वात्सायन, देर आर वेरी बिग पीपल हु हैव वर्क्ड फॉर दिस ऑर्गेनाइजेशन। और उसमें हमने, हमारे पास वी हैव मोर देन 150 पब्लिकेशंस, ऑडियो विजुअल मटेरियल, हमारे पास मोर देन 50 डॉक्यूमेंट्रीज हैं अलग अलग आर्ट फॉर्म्स पे जो हम टीचर्स को देते हैं अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में। तो हमारे पास बहुत सारी ऐसी योजनाएं होती हैं, जैसे आप बता रही थी अभी कि हम लोग स्कॉलरशिप देते हैं, सो वी आर गिविंग स्कॉलरशिप फ्रॉम 10 to 14 ईयर्स, जिसमें बच्चे चाहे वो मोहिनीअट्टम सीखते हों, भरतनाट्यम सीखते हों, कोई विजुअल आर्ट किसी भी, जैसे रंगोली सीखते हों, ऐपण सीखते हों, कुछ भी मोतियों का काम सीखते हों, फोटोग्राफिक सीखते हों, वो सारी चीज़ें 20 साल की उम्र तक वो सीखते हैं एंड दे बिकम अ नेशनल कल्चरल एम्बेसडर्स। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आती है कि उसका कहीं कोई इंटीग्रेशन नहीं है हायर एजुकेशन में, देर इज नो यू नो ऑप्शन फॉर देम टू परस्यू दोज आर्ट फॉर्म्स इन द हायर एजुकेशन। सो रिसेंटली CCRT हैज अप्रोच्ड IGNOU और हमने क्या किया, उस पर उनको एक प्रपोजल दिया दैट वाई शुड नॉट वी स्टार्ट अ पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा इन परफॉर्मिंग आर्ट्स, और वो कोर्स हमारा भी IGNOU में अप्रूव हो गया है, उसको हम लॉन्च करने वाले हैं। तो व्हाट आई वाज थिंकिंग कि जो बच्चे जिनको स्कॉलरशिप मिलती है उसमें कोई ऐसा लिमिटेशन नहीं होता है कि उनको उसी आर्ट फॉर्म में स्टडी करना है, दे आर लर्निंग दैट आर्ट फॉर्म सेपरेटली फॉर विच दे आर गेटिंग स्कॉलरशिप, बट वंस द मिनिस्ट्री इज गिविंग स्कॉलरशिप दे आर ग्रेजुअली इवॉल्विंग देमसेल्फ एज अ नेशनल कल्चरल एम्बेसडर्स। वो बहुत अच्छे मोहिनीअट्टम डांसर हो जाते हैं, आज आपके सामने शाम में हमारे ही बच्चे अपनी प्रस्तुति देंगे, आप देखिएगा कि वो बच्चों में कितनी विलक्षण प्रतिभा है, बहुत अच्छा डांस करते हैं और बहुत अच्छे कोई आर्ट फॉर्म का कोई भी प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं, चाहे वो क्रिएटिव राइटिंग में भी है, उसमें देर इज अ आर्ट फॉर्म विच इज कॉल्ड क्रिएटिव राइटिंग, रचनात्मक लेखन, उसमें भी हम भारत की सभी भाषाओं में स्कॉलरशिप देते हैं लेखने के लिए। तो आप ये सोचिए, ये बच्चे जब 20 साल तक उस प्रतिभा को विकसित करते हैं और 20 साल या ग्रेजुएशन के बाद उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, दे आर कंपेल्ड टू परस्यू BCOM और पॉलिटिकल साइंस और इकोनॉमिक्स ऑनर्स, क्यों, क्योंकि उनको जॉब चाहिए, क्योंकि हमारे पास ऐसा कोई ऐसी कोई पद्धति नहीं है, ऐसा कोई सिस्टम नहीं है एजुकेशन में कि हम उन बच्चों को वो ऑप्शन दे पाएं। तो ये हमारे सामने चैलेंजेस हैं एंड ऑफकोर्स आई एम क्वाइट श्योर दैट IKS एंड CCRT इफ दे कोलाबरेट इन फ्यूचर ऑल्सो फॉर डेवलपिंग सर्टन काइंड ऑफ यू नो करिकुलम फॉर द हायर एजुकेशन ऑल्सो फॉर द स्कूल एजुकेशन ऑल्सो देन डेफिनेटली वी विल अचीव आवर टारगेट which we also see in National Education Policy also, Section 22.8 talks about the, you know, separate inclusion of traditional knowledge system, which includes the tribal knowledge, the regional knowledge system, and across different science, you know, different disciplines. So that's all which I wanted to tell you.
जी सर, आपने जैसे बोला कि सेक्शन 22 ऑफ द एनईपी में उन्होंने काफ़ी एम्फोसाइज किया है कि कैसे आर्ट्स, कल्चर एंड लैंग्वेजेस, ये तीनों हमारे शिक्षा प्रणाली में वो घुसे और बच्चों को एक्सपोजर हो उनका. जैसे जिनान जी भी बोल रहे थे कि, और बाकी जो पहले सेशंस में उन्होंने बोला है कि फैकल्टीज को डेवलप करना है. अभी सिर्फ एकेडमिक्स में होने से वो तो नहीं होता है, मगर अभी जैसे बाहर भी हमारे वर्कशॉप्स में बच्चे भाग ले रहे हैं, और वो जो पहले बोला गया था कि कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाने के लिए, फिर अपने जो अलग स्किल्स, ब्यूटी, द सेंस ऑफ ब्यूटी, ये सब बढ़ाने के लिए आर्ट प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. बट जब हम देखते हैं कि स्कूल एजुकेशन का अभी जो सिस्टम है उसमें उनका इतना प्रेशर है, इतना स्ट्रेस है टू जस्ट कंप्लीट द बेसिक करिकुलम जिससे उनको डिग्री, मतलब जो डिग्री या कुछ मिलता है उसमें, हाउ डू यू सी दिस इंक्लूजन ऑफ आर्ट पॉसिबल? बिकॉज वी हैव दिस आइडिया ऑफ द कलाशाला, दैट इज समथिंग दैट द मिनिस्टर रिलीज यस्टरडे, एंड इफ यू वुड लाइक टू टेल अस अ लिटिल बिट अबाउट कलाशाला, देन वी कैन पॉसिबली सी व्हाट आर द चैलेंजेस इन डूइंग इट एंड व्हाट आर द बेनिफिट्स ऑफ सच अ प्रपोजल. जहाँ तक आप बात कर रही हैं, जैसे कि आर्ट इंटीग्रेशन की जो हम बात करते हैं, तो ये मैंने देखा है ये सारी चीज़ें हम लोग स्कूल लेवल पे भी कर रहे हैं. हमारे जैसे अभी हमारे यहाँ एक स्कीम है एक्सटेंशन सर्विसेज एंड कम्युनिटी फीडबैक प्रोग्राम, उसके अंदर हम बच्चों को अलग अलग आर्ट फॉर्म्स में ट्रेन करते हैं. हमारे जो एक्सपर्ट्स होते हैं, वी हायर सम क्राफ्ट्समैन, दी मास्टर क्राफ्ट्समैन, दी पपेटियर्स, एंड दे गो टू रेस्पेक्टिव स्कूल्स एंड दे टेक क्लासेस ऑफ द स्टूडेंट्स, एंड वहाँ पे बच्चों को सीखने का मौका मिलता है, जिसमें अलग अलग रॉ मटेरियल, जैसे मान लीजिए क्लोथ बेस्ड कोई आर्ट फॉर्म्स हैं, टाई एंड डाई है, मान लीजिए जैसे कि क्ले मॉडलिंग है, पॉटरी है, ये सारी चीज़ें बच्चों को सीखने को मिलती हैं. तो उसमें बच्चों का क्या होता है कि एक दे गेट इंट्रोड्यूस टू डिफरेंट काइंड ऑफ आर्ट फॉर्म्स. और ये बहुत सही कहा आपने कि देर इज़ अ नीड ऑफ, डायर नीड ऑफ डेवलपमेंट ऑफ अ सुटेबल फैकल्टी इन डिफरेंट, स्पेशली इन लैंग्वेज, बिकॉज सबसे बड़ी जो चैलेंजेज हमारे सामने वो है मल्टी लिंगुअलिज्म का. और आज की डेट पे जो हम बात कर रहे हैं, इफ़ यू वॉन्ट टू प्रिजर्व आवर कल्चर देन वी हैव टू प्रिजर्व आवर लैंग्वेजेस, एंड देर इज़ अ पॉसिबिलिटी दैट इन नियर फ्यूचर सो मेनी लैंग्वेजेज आर गोइंग टू बी एक्सटिंक्ट. तो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम मल्टी लिंगुअलिज्म की, या जो बच्चों को हम पढ़ाते हैं वो उनके मदर टंग में पढ़ाएं, ऐसे अलग अलग रीजनल लेवल पे वर्कशॉप्स करें जहाँ पे हम वैसे आर्टिस्ट को बुलाएं जो उनके ही लैंग्वेजेज में उनको वहाँ की कुछ जो इंडिजिनस क्राफ्ट्स हैं उसके बारे में ट्रेन करें, उसके बारे में एक्सपोजर मिले बच्चों को. तो दैट विल बी अ काइंड ऑफ एक्सपीरियंशियल लर्निंग. और जहाँ तक आप बात कर रही हैं कलाशाला की, तो वो बहुत ही अच्छा एक इनोवेशन है आपका, और मुझे लगता है कि अगर हम उसको आगे लेके जाएं तो विल बी एबल टू अचीव अवर एम ऑफ नेशनल एजुकेशन पॉलिसी. तो उसमें मेरा ये कहना है कि हमारे को सबसे पहले, जैसे मैंने बोला आपको, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा जो हमने शुरू किया है, तो दैट इज़ द पर्पस ऑफ यू नो डेवलपिंग द स्किल्ड पीपल, द एक्सपर्टाइज पीपल. अभी जैसे मान लीजिए कोई बच्चा जिसको हम क्रिएटिव राइटिंग में स्कॉलरशिप दे रहे हैं, अगर वो बच्चे शुरू से जब वो मोटिवेशन उनको मिल रहा है कि उनको मलयालम में कुछ लिखना है या उनको तमिल में कुछ लिखना है, और आगे जाकर वो अगर ग्रेजुएशन तक स्कॉलरशिप मिल रही है, हमारे पास ऐसे बच्चे हैं अनुराधा जी जिनकी आर्टिकल्स उनके स्कूल मैगजीन में ही नहीं, बहुत अच्छे अच्छे जैसे पेपर्स में, न्यूज़पेपर्स में अच्छी पब्लिशर्स पब्लिश कर रहे हैं उनकी उसको. और हम लोग समय समय पर क्रिएटिव राइटिंग की वर्कशॉप्स भी कराते हैं जिसमें बच्चों को, जैसे अभी रिसेंटली हमने एक स्वावलंबन से संस्कृति की ओर या स्वावलंबन से स्वच्छता की ओर, इस तरीके से कई ऐसी वर्कशॉप्स कराई और बच्चों के ई बुकलेट्स भी निकाले हमने आज़ादी के अमृत महोत्सव पे. तो इस तरीके से अगर हम, जैसे सर ने कहा, अभी गोविंद सर भी कह रहे थे कि ग्रेजुअली वी हैव टू गिव देम सर्टन काइंड ऑफ रेगुलर एक्सपोजर एट डिफरेंट लेवल्स, एंड देन वी हैव टू गिव देम सुटेबल इन्वायरमेंट फॉर डेवलपिंग देयर ओन यू नो कॉग्निटिव एबिलिटीज एंड क्रिएटिव एबिलिटीज. और उसके बाद अगर वो बच्चे डेवलप हो रहे हैं तो हमें उनको उस तरीके का एक प्लेटफॉर्म देना पड़ेगा. अब जैसे हम मोनी एटम सिखा रहे हैं, अब CCRT के पास एक फेलोशिप स्कीम भी है, जूनियर फेलोशिप, सीनियर फेलोशिप, दैट इज मेंट फॉर रिसर्च. तो जब मैंने इग्नू में ये प्रपोजल दिया पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा का, तो मैंने कहा वही बच्चे आगे जाके इसमें रिसर्च करेंगे, वही बच्चे आगे जाकर उसमें, अगर मान लीजिए कोई मोहिनीअट्टम में किसी को स्कॉलरशिप मिली एंड ही इफ ही और शी डज दी पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा, तो उसको थोड़ा सा एक ये रहेगा कि मैंने एक मास्टर डिग्री ले ली है, आगे जाके मैं PhD करूँ उसी फील्ड में, तो PhD के लिए भी हमारे पास एक प्रोविजन है फेलोशिप का. उसके बाद आगे जाके उनको कोई, जैसे अभी हम लोग जो बात कर रहे हैं NEP में,
there is a clause in NEP and there is a mention in section 22 that we should establish strong departments of, you know, the translational, जो translation की बात करते हैं, regional languages की बात करते हैं, languages के ऊपर हमें faculty होनी चाहिए, तो ये कहाँ से आएंगे अगर हम उनको school level पे और higher education पे promote नहीं करेंगे? जिस बोलना था कि वो कलाशाला का जो आइडिया है, वहाँ पे हम ये सोच रहे हैं कि हर स्कूल में एक रेजिडेंट आर्टिस्ट रहे और कोशिश करेंगे कि उनको इतना एक्सपोजर हो कि शायद वो एक क्रेडिट के तौर पे हो. तो हर स्कूल में जब एक आर्टिस्ट रहेंगे, क्योंकि आपके बहुत सारे टीचर ट्रेनिंग है, उसको हम रिसर्च के मोड में भी लेना चाह रहे हैं कि पहले क्या होता है, फिर उसके बाद में क्या होता है, मतलब उन पे, उनके जीवन पे उसका कोई असर होता है कि नहीं, ये समझने के लिए ये एक हमारा एक कोशिश रहेगा. और ऐसा इरादा है कि अगर हर महीना उनको अलग अलग आर्ट फॉर्म एक्सपोज हो, वो जान पाए, तो एक तो है कि वो रीजनल नॉलेज ट्रेडिशंस को अप्रिशिएट करना सीखेंगे. जैसे मधुबनी जी के, मधुबनी जो आर्ट है और जिनके हम यहाँ पे जे एन लाल दास जी और कुसुम जी, दास जी की हम दे रहे हैं आपको गिफ्ट्स, तो यहाँ पे वो बोल रहे थे कि जो उन्होंने मटीरियल्स यूज़ कर रहे हैं सारे नेचुरल हैं. और वहाँ वहीं से ये समझ में आया कि अगर ये नेचुरल डाइज सब कुछ, मतलब अगर जैसे बोगनविलिया से पिंक कलर आया या जस्ट मिट्टी से लाल रंग आया, अगर हम वैसे करके बच्चों को सिखाते हैं कि उनके आसपास जो चीज़ है वो सिर्फ एक टमाटर नहीं है, मगर वो टमाटर एक आर्टवर्क हो सकता है अगर हम जाने उसके टेक्निक की, कैसे उसे रंग लेकर निकाल के यूज़ कर सकते हैं. तो ऐसे मेरे ख्याल से ये अगर ये सोच घुसाया जाए तो वो नेचर के प्रति भी उनका एक हमदर्दी बढ़ेगा, एक कनेक्शन बढ़ेगा. तो इसका आपका कोई एक्सपीरियंस है कि कैसे वो अपना लाइफ को एनरिच कर सकते हैं ये सारा करने के लिए? और सबसे इम्पोर्टेंट, बहुत इंटरेस्टिंग था मधुबनी में, वो बोल रहे थे कि जो पत्र है उस पर वो गोमय का जो पानी है वो लगाते हैं ताकि वहाँ पे कीड़ा वीड़ा ना लगे. इट वॉज अ वेरी एनरिचिंग एंड एनलाइटनिंग एक्सपीरियंस. तो आप अगर ऐसे कुछ शेयर करना चाहते हैं जो शायद आपके एक एक्सपीरियंस है, जो यहाँ से आपको लगता है कि हाँ बच्चे ऐसे अगर करें तो सचमुच में उनका बहुत ही फायदा होगा, आर्टिस्ट का फायदा होगा, बच्चों का भी फायदा होगा. देखिए, मैंने जैसे बताया आपको, ये सारी चीजें हम लोग करते आ रहे हैं क्योंकि जब आप ये बता रही हैं तो दिस इज नॉट न्यू फॉर मी. वी हैव बीन डूइंग दिस थिंग फॉर लास्ट 40-50 ईयर्स इन सीसीईआरटी. व्हेन वी आर ट्रेनिंग टीचर्स, टीचर्स आर कमिंग फ्रॉम डिफरेंट डिसिप्लिन, ठीक है, और जब हम ओरिएंटेशन कोर्स करते हैं या वी हैव डिफरेंट थीमेटिक वर्कशॉप्स. देर इज वन वर्कशॉप विच इज नोन एज रोल ऑफ पपेट्री इन एजुकेशन, शिक्षा में पुतली कला की भूमिका. देर इज वन वर्कशॉप रोल ऑफ स्कूल्स इन कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल एंड कल्चर हेरिटेज. हाँ, सो देर इज वन वर्कशॉप रोल ऑफ थिएटर इन एजुकेशन. सो वी आर ट्राइंग टू एक्सपोज टीचर्स टू डिफरेंट आर्ट फॉर्म्स. और उसमें ऐसा नहीं है कि हम ये उम्मीद करते हैं कि जो टीचर्स आए हैं वो थिएटर सीख के जाएं या पपेट्री पॉटरी बनाना सीख के जाएं. वो हम ये उम्मीद करते हैं कि एटलीस्ट दे शुड बी एबल टू अप्रिशिएट. और जब मैं टीचर से इंटरेक्ट करता हूँ, मैं टीचर्स को ये कहता हूँ कि वी शुड ऑलवेज थिंक ऑफ, यू नो, मतलब वी शुड ऑलवेज इंटर इनटू द क्लास इन द फॉर्म ऑफ अ लर्नर. हमें ये सोचना चाहिए कि आज हम क्या सीखने वाले हैं, क्या सिखाने जाएंगे तो हम नहीं सीख पाएंगे. उसमें हमें हर बच्चों को ये मौका देना चाहिए क्योंकि चिल्ड्रन आर कमिंग फ्रॉम डिफरेंट सोशो कल्चरल बैकग्राउंड. सो वी हैव टू अलाउ ऑल द चिल्ड्रन टू एक्सप्रेस देयर इनेट क्रिएटिविटी. और जो आप ये कह रही हैं कि इन हाउस जो स्कूलों में या कॉलेज में आप कोई एक ऐसे आर्टिस्ट को वहाँ पे रेसिडेंशियल फैसिलिटी दें, तो वो हमारे साथ मिलके आप कर सकते हैं क्योंकि हमारे तो कई ऐसे स्कॉलरशिप होल्डर्स हैं. वी हैव मोर देन 14,000 स्कॉलरशिप होल्डर्स ऑल ओवर द कंट्री इन मोर देन 300 आर्ट फॉर्म्स. वो सारे बच्चे पूरे भारतवर्ष में फैले हुए हैं. और अभी हमने एक भारत श्रेष्ठ भारत इनिशिएटिव के अंदर हमने हरियाणा के बच्चों को आंध्र प्रदेश में भेजा, तेलंगाना में, और वहां जाके उन्होंने तेलुगु जो डांस फॉर्म्स होते हैं, फोक डांस, तेलुगु जो लैंग्वेजेस होती हैं, फोक सॉन्ग, हरियाणा के बच्चों ने सीखा. और तेलंगाना फॉर्मेशन डे पे सीसीईआरटी के इन स्कॉलरशिप होल्डर्स जो हमारे जो स्कूल चिल्ड्रंस हैं अलग अलग स्कूलों के, वो आए हरियाणा स्टेट गवर्नमेंट एससीईआरटी के अंतर्गत और उन्होंने तेलंगाना फॉर्मेशन डे पे अपना आर्ट फॉर्म प्रेजेंट किया. तो हरियाणा के बच्चे अगर तेलंगाना के आर्ट फॉर्म सीख रहे हैं तो यही सही मायने में एक भारत श्रेष्ठ भारत की अवधारणा है, कल्पना है. तो हमें ये नहीं होना चाहिए कि हम बिहार में केवल इन हाउस रेसिडेंस में मधुबनी के लोगों को रखें, हम बिहार के बच्चों को नॉर्थ ईस्ट के बारे में बताएं, नॉर्थ ईस्ट के बच्चों को बिहार के बारे में बताएं, क्योंकि यहाँ हमें पता ही नहीं होता. वो हम बिल्कुल वो जो कूप मंडूक वाली बात होती है कि मेढक जैसे कुएं में होते हैं, हमें पता यही दुनिया है, लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि भारतवर्ष कितना विशाल है,
इसकी जो ज्ञान परंपरा है कितनी बड़ी है, इसमें कितनी ऐसी चीजें हैं जो हमें निरंतर सीखने की आवश्यकता है। ऐसा नहीं है कि मैं CCRT में हूँ तो मुझे सीखने को, मुझे हमेशा सीखने को मिलता है। कितने आर्टिस्ट आते हैं, अभी आपके यहाँ भी हमारी वर्कशॉप चल रही है, उसमें अलग अलग आर्ट फॉर्म्स के आर्टिस्ट हैं। तो ये रेगुलर इंटरेक्शन शुड बी देयर एंड दिस इज वेरी गुड कॉन्सेप्ट दैट इन हाउस फैसिलिटी शुड बी देयर, देयर शुड बी अ प्रोविजन दैट आर्टिस्ट शुड रिसाइड इन द स्कूल्स, बट उसको भी चेंज करने की जरूरत है। मतलब परफॉर्मिंग के भी, परफॉर्मिंग आर्ट के आर्टिस्ट हों, विजुअल आर्ट के आर्टिस्ट हों, लिटरेरी जो रचनात्मक लेखन है उसके हों, लेकिन सबसे ज़्यादा जरूरी है हमें लैंग्वेज पे जोर देने की, हम उसको नहीं भूलें। मल्टीलिंगुअलिज्म की जो बात है, जो ट्रेडिशनल जो हमारे जितने नॉलेज सिस्टम है, अभी आपके सामने अगर मणिपुरी डांस होगा उसके जो म्यूजिक होंगे उसको आप अप्रिशिएट नहीं कर सकते अगर आपको मणिपुरी नहीं आती है। लेकिन जिसको मणिपुरी आती होगी वो उसको जितना 100% वो उसको परसीव करेंगे। लेकिन अगर आपको उस तरीके से ओरिएंट किया गया जैसे हमारे टीचर्स हैं, तो आप मणिपुरी डांस को भी देखेंगे तो आपको थोड़ा बहुत अच्छा लगेगा, आप अप्रिशिएट कर पाएंगे उनके भावभंगिमा को, उनके एक्सप्रेशंस को। सो देयर इज अ यू नो एन इम्पॉर्टेंट नीड एंड रिक्वायरमेंट दैट चिल्ड्रन शुड बी गिवन अप्रोप्रिएट प्लेटफॉर्म टू एक्सप्रेस देमसेल्फ कल्चरली, कल्चरल एक्सप्रेशन एंड कॉग्निटिव एबिलिटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और पोस्ट कोविड सिनेरियो में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है। देखिए जब रामायण शुरू हुआ, दोबारा से एपिसोड शुरू हो गए, तो हमारे सभी बच्चों को भारतीय ज्ञान परंपरा की बहुत सारी चीज़ें पता चल गई। हमारे, मैं अपने बच्चे की बात करता हूँ, ही इज 5 ईयर ओल्ड, बट वो जो गाना है जो हनुमान जी गाते हैं अशोक वाटिका में उस पेड़ पे चढ़ के, राम कहानी जो है, वो डेली मेरा बच्चा गाता था, उसकी मदर उसको सुनाती थी। तो ये सारी चीज़ें जो स्टोरी टेलिंग की जो सर बता रहे थे, स्टोरी टेलिंग है हमारे बच्चों के साथ, जो हम इनफॉर्मल वे में बैठ के बात करते हैं माता पिता के साथ, दादा दादी के साथ, वहाँ हम भारतीय ज्ञान परंपरा को उनके साथ शेयर कर सकते हैं थोड़ी थोड़ी। जैसे पहले हम लोग जब छोटे थे तो हमारे टाइम में इतनी इंग्लिश की ये सारी चीज़ें नहीं थी, हमारे टाइम में हम लोग वो पंचतंत्र की कहानियाँ, अमरचित्र कथाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा चाचा चौधरी और ये सब हम लोग पढ़ लेते थे, उसमें बहुत सारी चीज़ रोचक चीज़ें होती थी। तो ये सारी चीज़ें हमें बच्चों को, मतलब नॉट एट द लेवल ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सिलेबस ओनली, बट रादर वी शुड बी मोर फोकस्ड टूवर्ड्स एक्सपीरियंशियल लर्निंग, उसकी ज़्यादा ज़रूरत है। और एक्सपीरियंशियल लर्निंग के लिए CCRT आपके साथ है, हम आपको पूरी मदद देंगे, आप जैसा भी कोर्स डेवलप करना चाहें, बिकॉज वी आर इन टू डेवलपिंग यू नो वेरियस काइंड ऑफ कोर्सेज ऑल्सो विद डिफरेंट इंस्टीट्यूशन, वी आर ऑल्सो ट्राइंग टू कोलैबोरेट विथ सर्टेन इंस्टीट्यूशन विच आर वर्किंग इन द फील्ड ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट। क्योंकि हम इंडिया में अच्छे स्कूल्स की बात करते हैं, हमारे पेरेंट्स जब भी तो वो देखेंगे, गूगल पे सर्च करेंगे कि द्वारका में सबसे टॉप स्कूल्स कौन से, वहीं पे हमारा बच्चा पढ़ना चाहिए। हम ये नहीं देखते कि सेफ स्कूल्स कौन सा है, जो क्लाइमेटिकली या ज्योग्राफिकली या डिजास्टर रेसिस्टेंट हो जहाँ पे, तो वो हम नहीं सोचते हैं। तो वो बच्चों को हमें डिजास्टर के बारे में भी बताना है विच आर ऑल्सो कल्चरली लिंक्ड, क्योंकि बहुत सारी हमारी ऐसी प्रैक्टिसेस हैं, हमारे ऐसे बिहेवियरल सिस्टम्स हैं, इफ़ दे आर नॉट कल्चरली रूटेड, हाँ रूटेड, देन वी विल लैंड अप समवेयर एल्स। बिल्कुल, जैसे कोविड में देखा हमने कि हमें, जैसे सर बता रहे थे अभी कि हाथ धोना चाहिए खाने से पहले, एंड देन वी शुड ईट, जो हम लोग शुरू कर दिए, हम लोग वो जो तुलसी का पत्ता खाना चाहिए, बहुत सारे ट्रेडिशनल मेडिकल सिस्टम को हमने अडॉप्ट किया कोविड में और वो हमारी लाइफस्टाइल का पार्ट बन गया। तो वो हमारे भारतीय ज्ञान परंपरा का बहुत पुराना एक वो है, वो कोई नया ऐसा नहीं है कि योग जो है या ऐसे मेडिटेशन सिस्टम है या ट्रेडिशनल मेडिकल सिस्टम है, वो कुछ नई चीज़ें हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों को शेयर करना चाहिए, एंड वी शुड ट्राई टू यू नो गेट मोर इनटू द ट्रेडिशनल मेडिकल सिस्टम, ट्रेडिशनल नॉलेज सिस्टम, जो हर कम्युनिटी के पास एक बहुत बड़ा एक उनके पास एक रिसोर्स है, जिसको हमें अलाउ करना चाहिए कि बच्चे उसको एक्सप्रेस करें, ये सारी चीज़ें हैं। थैंक यू वेरी मच, एंड वी सिंसियरली होप दैट ये जो कलाशाला के माध्यम से भी बच्चे ये डाइंग आर्ट फॉर्म्स को भी प्रोत्साहन करने के लिए वो एक मौका ये कर पाए, उनको मिले ये। तो थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग अस दिस वेरी वैल्यूएबल टाइम, बिकॉज आई नो यू आर वेरी बिजी। वी हैड ऑल्सो रिक्वेस्टेड डॉक्टर ऋषि वशिष्ठ, हू इज द डायरेक्टर ऑफ CCRT टू जॉइन अस, बट ही वॉज ऑल्सो caught up in many things, this Tiranga program as well. So thank you very much for joining us. Thank you for inviting me. Thank you. And I would just like to mention that we have in our midst also Dr. Dibakar ji, who's here, and I invite him
to please come on stage and receive a gift on our behalf, because without his support, none of this would have been possible. We have all these artists, we have a lot of different people, so he's been a pillar of making things possible for this particular IKS Mela. So I request Madhukeshwar ji to kindly hand this over to Dibakar ji. Dibakar ji, please, over to you. Dibakar ji is our Deputy Director Training Workshop, और इनकी मेहनत की वजह से ही हमारे सारे आर्टिस्ट यहाँ पे जितने आपके इस कैंपस में हैं, इन्होंने ही उनको बुलाया है. थैंक यू वेरी मच.